दोस्तों, ये गाय बहुत मेहनती है। फरसा लेकर एक गड्ढा खनना है और उसमें एक सेब का पेड़ लगाती है और उसमें पानी डालती है। धीरे धीरे सेब का पेड़ बड़ा होता चला जाता है, लेकिन एक दिन एक बंदर आरी लेकर सेब के पेड़ के पास आता है और सेब के पेड़ को काटने लगता है और सारे सेब को बर्बाद कर देता है। गाय यह सब देखकर रोने लगती है और पुलिस स्टेशन फोन करके पुलिस को बुलाती है। पुलिस आती है। गाय पुलिस को रोते हुए सारी बात बताती है। पुलिस वाले गाय की बात मान लेते हैं और बंदर को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। ये क्या आपने इस मेहनती गाय के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया है?